આ કાર્યક્રમના પ્રાયોજક. હાઈ બોન સિમેન્ટ બોન્ડિંગ નેશન. નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, અતિથિમાં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે. અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ સાથે આપની મુલાકાત કરાવે છે અને વાતો કરે છે. અંદર દર્શક મિત્રો, આજે અમારી સાથે છે એક વિશિષ્ટ વિદ્વાન વ્યક્તિ કે જેઓએ પોતાની વિદ્વતા અને ખાસ કરીને પોતાના વિશેષ એક અલગ માર્ગદર્શનથી અનેકો લોકોને જીવન જીવવાનો રાહ આપ્યો છે. રિલિજિયસ ગુરુની સાથે સાથે એટલા લિટરેટ પણ ખરા, અને ખાસ કરીને અનેકો લાખો મુસ્લિમો જેમને સાંભળવા માટે બેતાબ હોય છે તેવા અમારી સાથે હાજર છે મૌલાના ઉસાઈદુલ હક કાદરીજી. આપકા સ્વાગત હે કાર્યક્રમમાં. દર્શક મિત્રો, આપને બતાવી દઈએ કે કાદરીજી પોતે પ્રિન્સિપાલ છે મદ્રેસા આલિયા કાદરિયા ઉત્તર પ્રદેશમાં. કાદરી, સબસે પહેલે તો હમ આપકો પૂછના ચાહેંગે કે ઇસ્લામિક બ્રધરહુડ, દિસ વર્ડ, મતલબ યે વર્ડ જો હૈ બહોત હી બરસો સે સુનતે આયે લોગ, ક્યા હૈ યે? ક્યોંકિ જહાં જહાં સુના હૈ અચ્છે પેકિંગ મેં ઉસકો પેશ કિયા ગયા હૈ. સહી અંદર ક્યા હૈ, બેઝિક ક્યા હૈ, બેઝિક એલિમેન્ટ્સ ક્યા હૈ ઇસ્લામિક બ્રધરહુડ કે, જરા બતાઈએ. દેખિયે, ઇસ્લામ ને હમ જબ ભી કોઈ ઇસ્લામિક કોન્સેપ્ટ કો જાનના ચાહેંગે તો ઉસકે લિયે જો હમારા કુરાન કરીમ હૈ, જો ઇસ્લામ કી બુનિયાદ હૈ, ઉસમે હમ તલાશ કરતે હૈ. કુરાન ને હમે યે બતાયા કે એ લોગો, હમસે અલ્લાહ કહે રહા હૈ કે એ લોગો, તુમે મેને એક મર્દ એક ઔરત સે પેદા કિયા. ઔર ગોયા યે હુઆ કે જબ પૂરે લોગ, પૂરી હ્યુમેનિટી, પૂરી ઇન્સાનિયત, યે એક ઔરત ઔર એક મર્દ કી ઔલાદ હૈ, તો યે આપસ મેં ભાઈ હુએ, યે ઇનકે આપસ મેં રિશ્તા ભાઈ કા હો ગયા. ઇસ્લામ યે કહેતા હૈ કે જો ભી ઇન્સાન હૈ વો એક બાપ ઔર એક માં કી સંતાન હોને કે નાતે તુમ્હારા ભાઈ હૈ. અબ વો ઉસ વો ઇસ બાત કા મુસ્તહિક હૈ કે વો ઉસકે સાથ અચ્છા સલૂક કિયા જાય, અચ્છા બિહેવિયર કિયા જાય. ઇસ્લામ ને યે જો કોન્સેપ્ટ દિયા, ચૂંકે દુનિયા મેં બહોત સારે કોન્સેપ્ટ્સ થે સિલસિલે મેં કે ઇન્સાનો મેં લોગ ફર્ક કરતે થે, કિસી કો બડા ઇન્સાન, કિસી કો છોટા ઇન્સાન. ઇસ્લામ ને બહોત વાઝે તોર પર યે કહા કે બડા ઔર અચ્છા વહી હૈ જો ઝ્યાદા નેકી કરને વાલા હૈ. કિસી કે ફેમિલી સે, કિસી કે રંગ સે, કિસી કે લેંગ્વેજ સે, આપ અરબી બોલતે હૈ યા આપ ઇંગ્લિશ બોલતે હૈ યા આપ ક્યા ઝબાન બોલતે હૈ, ઇન બુનિયાદો પર ઇસ્લામ ને બડે ઔર છોટે કી બુનિયાદ નહીં રખી, બલ્કિ ઇસ્લામ કી નજર મેં ઇન્સાન સબ બરાબર હૈ ઔર ઉનમેં અચ્છા વો હૈ જો ઝ્યાદા નેકી કરને વાલા હો. યે ઇસ્લામિક કોન્સેપ્ટ હૈ બ્રધરહુડ કા. ઓકે, ઇસ્લામિક બ્રધરહુડ યાની સબકો ઇક્વાલિટી ઔર ખાસ કરકે કિસી કે પ્રતિ દ્વેષ ન રખા જાય. જી બિલકુલ બિલકુલ. જી જી બતાઈએ. ઇસ્લામ હમેશા મોહબ્બત કી બાત કરતા હૈ, ઇસ્લામ હમેશા અચ્છા સલૂક કરને કી બાત કરતા હૈ. વો સિર્ફ ઇન્સાનો તક નહીં કરતા, બલ્કિ જો ઇન્સાન નહીં હૈ, જાનવર હૈ, પરિંદે હૈ, ઉનસે ભી ઇસ્લામ ને હમેશા અચ્છા સલૂક કરને કી બાત કહી, ઉનકા ખ્યાલ રખને કી બાત કહી, ઉન પર રહેમ કરને કી બાત કહી. તો જબ ઇન્સાન હોગા વો તો ઉસકા ભાઈ હુઆ, ઇન્સાની ભાઈ હુઆ, તો કિસી ઇન્સાન કે સાથ ઇસ્લામ ને કભી ભી નફરત કી તાલીમ નહીં દી, ઉસકો યાની ઉસકો ઉસસે ખરાબ મિસબિહેવ કરને કી તાલીમ નહીં. કાદરી જી, યહાં સવાલ પૂછના ચાહુંગા કે ઇતના ઇતની અચ્છા મેસેજ, યે ઇતના અચ્છા સા મેસેજ, શાયદ મેં નહીં માનતા કે કોઈ ઇસકો ડિનાઈ કર પાએ કે ઇસ્લામિક બ્રધરહુડ કા કોઈ વિરોધ કર પાએ, ફિર ભી ક્યો એસા એક માહોલ બન ગયા હૈ પૂરે વિશ્વમાં કે સબ લોગ કા એક હી માનના હૈ કે ઇસ્લામ સિર્ફ ખૂનામર કી સિખાતા હૈ, ઇસ્લામ સિર્ફ મારના કાટના સિખાતા હૈ, ઇસ્લામ સિર્ફ દૂસરો કો પરેશાન કરના સિખાતા હૈ. ક્યો યે ક્યો કહાં સે આયા? અગર યે બ્રધરહુડ કી નીવ ઇતની મજબૂત થી તો ક્યા અભી તક જીતને રિલિજિયસ ગુરુ હૈ, ઇસ્લામિક રિલિજિયસ ગુરુ, ક્યા ઉન્હોને મેસેજ સહી નહીં પહોંચાયા? દેખિયે, એસા હૈ કે જબ આપ યે બાત કરતે હૈ કુછ લોગ ઇસ્લામ કા નામ લેકે દુનિયા મેં નફરત ફેલા રહે હૈ ઔર ઉનકે બારે મેં યે કહા જા રહા હૈ કે વો ખૂન ખરાબા ફેલાતે હૈ, લોગો કો પરેશાન કરતે હૈ. મેં સમજતા હું દુનિયા ભર કે મુસલમાનો મેં શાયદ 1% એસે લોગ હોં, અભી કી બાત કર રહા હું, અભી શાયદ 1% હોં જો ઇસ તરહ કી ધારણા રખતે હોં. 99% મુસલમાન
आज भी दुनिया में अमन के साथ रहना चाहता है, शांति के साथ रहना चाहता है और कुरान के और इस्लाम के उस मैसेज को समझता है और आगे भी बढ़ाता है जिसने मोहब्बत बांटने की बात कही है। मैं यहाँ सिर्फ एक मिसाल दूंगा आपको, चूँकि आप भी समझेंगे उसको। आपने सुना होगा कि साहब आपके उसमें आया कि प्राण जाए मगर वचन ना जाए, है ना, और बहुत अच्छी बात है। एक प्राण हमारे एक बहुत मशहूर हीरो भी हैं और अमिताभ बच्चन भी बड़े हीरो हैं, ये दोनों कहीं जा रहे थे तो जो गेट कीपर था उसने प्राण को तो कहा ठीक है आप अंदर जाएं, और अमिताभ जी को रोक दिया। उसने कहा मुझे क्यों रोका आपने? उसने कभी हमारे धर्म में आया है कि प्राण जाए वचन ना जाए। तो जाहिर है कि इस्लाम में भी कुरान को कुछ ऐसे समझने वाले मौजूद हैं। नाउ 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 यहाँ बात ये आती है, मेरा सीधा सवाल, अगेन वो जवाब आपने बहुत अच्छी तरह से दे दिया, समझाने वाला गलत था या समझने वाला? क्योंकि बहुत दायित्व आता है समझाने वालों का, रिलीजियस गुरु पे बहुत दायित्व आता है। जी जी। अगर आप सोफिस्टिकेट वे में उनके ऊपर अगर ये ठोपना नहीं चाहते कि उनकी गलती थी, फिर भी कहीं ना कहीं तो मानना पड़ेगा कि आज तलक कई गुट ऐसे थे रिलीजियस गुरु के जिन्होंने इस्लाम को गलत तरीके से मुसलमानों तक ये पहुंचाया। एक ग्रुप है, मैं इससे इनकार नहीं करता, मुसलमानों में एक ग्रुप ऐसा बन गया पिछले 100-150 साल से कि जिसने कुरान को गलत तरीके से या तो जानबूझ के गलती की अपने इंटरेस्ट के लिए शायद, या कुछ लोगों के बहकाने में की। हम ये देखते हैं कि आज दुनिया के एक हिस्से में बहुत मारकाट हो रही है, उनको ये कहा जा रहा है भाई खून खराबा और लोगों को परेशान करने वाले हैं, लेकिन हमें मालूम है कि आज से 20 साल पहले वो आए कहाँ से हैं। हम जानते हैं ना कि आज से 20-25 साल पहले उन लोगों को यहाँ तक किसने पहुँचाया है। अब जब वो लोग अपने उन्हीं पहुँचाने वालों के खिलाफ हो गए तो आप ये कह रहे हैं कि भाई ये दुनिया को नुकसान पहुंचा रहे हैं। जैसे अलग अलग सेमिनार्स अहमदाबाद में होते, मुंबई में होते, पूना में होते, जयपुर में होते, इंदौर में होते, तो क्या क्यों ऐसे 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 सेमिनार लेके हम कश्मीर में नहीं जा सकते? क्या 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 हम ऐसे टेररिस्ट गुट है उनके पास नहीं जा सकते? क्या सूडान नहीं जा सकते कि जहाँ पे सही में उनको सुधारने की जरूरत है? यहाँ तो सुधरे हुए, यहाँ तो क्रेडिट लेनी है। ये ऐसी बात हो गई कि ऐसी स्कूल बनाते जहाँ पहले से ही लिख देते कि 80% मार्क्स आएंगे तभी हमारी स्कूल में आपको एडमिशन मिलेगा, तो बट ऑब्वियस है बोर्ड का रिजल्ट उनका अच्छा ही आने वाला है। तो ये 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 अपने आप को बड़े मानने वाले रिलीजियस गुरु वहां क्यों नहीं जाते? बिल्कुल जाते हैं, कोशिशें की जा रही, लेकिन मानते नहीं वो। अब देखिए किसी को मनवाया नहीं जा सकता ना, किसी को कुरान की जो सही तालीम है हमारा सिर्फ इतना दायित्व बनता है कि हम उसको लोगों के सामने रख दें, पहुंचा दें उनको। कुरान ने जो मोहब्बत का पैगाम दिया, जो अमन शांति का पैगाम दिया, सद्भावना का पैगाम दिया, भाईचारे का पैगाम दिया, और उसके लिए कोशिशें हो रही हैं। भाई कश्मीर में भी हम जा रहे हैं, मैं तो जाता हूँ और मैं वहाँ तकरीर करके आता हूँ, लोगों को समझा के आता हूँ कि कुरान का सही कॉन्सेप्ट ऑफ यानी ह्यूमैनिटी क्या है, कुरान का सही इंसानी कॉन्सेप्ट क्या है, कुरान इंसान को कहाँ तक इज्जत दे रहा है, हम समझा के आते हैं। आपसे क्षमा चाहते हुए कि इसमें कहीं ना कहीं मीडिया का भी कुछ रोल ज़रूर है, इससे आप इनकार नहीं कर सकते। मैं ये देखता हूँ कि हमारी कोई कॉन्फ्रेंस होती है, उसमें अगर 10,000 आदमी भी हैं और अब वहाँ मोहब्बत की बात कर रहे हैं तो उसको आप लोग या आपसे मुराद ये कि मीडिया वाले वो कवरेज नहीं देते कि अगर कोई 10 लोग बैठकर कहीं नफरत की बात कर रहे हैं उसको जिस तरह हाईलाइट करते हैं लोग, उतनी मोहब्बत की बात को मैंने नहीं देखा। खुद मेरे तजुर्बात कई बार मैंने बड़ी कॉन्फ्रेंसेस की, लेकिन एक दुख की बात ये भी बताऊं कि मीडिया वाले जब भी ऐसे पॉजिटिव थिंकिंग के सब्जेक्ट के ऊपर जब भी रिलीजियस गुरु को बुलाते हैं तब वो आने का भी इंकार करते हैं, वो लोग नहीं आते मीडिया पे, ये भी एक हकीकत है। मैं तो बैठा हूँ आपके सामने। हाँ, आप जैसे आप उड़ते रहते हैं, आप उड़ते रहते हो, आज यहाँ है कल वहाँ है, लेकिन क्या अलग अलग जगह पे आपके जैसी सोच रखने वाले लोग अगर लोगों के बीच में जुड़ेंगे, मीडिया के साथ जाएंगे, डेफिनेटली मीडिया ऑलवेज इनवाइट करता है, ये पहलू भी रखता है, ये पहलू भी रखता है, क्योंकि मीडिया कभी खुद जज नहीं बनता, वो दोनों पहलू रखता है। लेकिन बात ये है कि मीडिया के सामने आने का भी इनकार पास्ट में बहुत बार हो जाता है। अब पता नहीं किन लोगों ने किया होगा, मैं तो नहीं जानता, लेकिन मैं तो सिर्फ अपने अमल का जिम्मेदार हूँ और मैं तो हमेशा जाता हूँ, लेकिन मुझे ये कभी ऐसा लगता है कि कोई ऐसी बात है जिससे नफरत बढ़ रही है तो कभी कभी ऐसा एहसास होता है कि उसको कोई बहुत ज़्यादा अहमियत दी जा रही है, और कोई ऐसी बात जिससे नफरत ख़त्म की करने की कोशिश कर रहे हैं हम उसको वो जगह नहीं मिलती मीडिया में जिसकी वो मुस्तहिक है। और आज के बदले हुए हालात में, वो चाहे हमारे भारत के हालात हों या हम बैन अल-अक़वामी अंतर्राष्ट्रीय उस पर देखें परिदृश्य के अंदर, आज मीडिया की बड़ी अहम जिम्मेदारी बनती है कि लोगों को के दिलों से नफरतों को ख़त्म करके
मोहब्बतों की मोहब्बतें कायम की जाए और उनके अंदर अमन पैदा किया जाए और ऐसे लोगों को प्रमोट करें आप, उनको आगे लेकर आए, यही है हमारा उनकी बात, यही बात लोगों तक पहुंचाएं। इसीलिए हम आपको नहीं, यहां पे हमने आपको बुलाया, यहां आपको रोकूंगा आपको। दर्शक मित्रों समय थयो छे विराम नो, विराम बाद घणी बधी वातो करीशु, एक नानकडा विराम बाद। विराम बाद फरी एक और स्वागत है आपनो कार्यक्रम अतिथिमां। कादरी साहब जी फरमाए, आपने बताया कि आप पाकिस्तान भी गए थे, वहाँ पे भी आपने क्यू टीवी पे अलग अलग गुटों से भी मिले होंगे, बातें हुई? नहीं, किसी गुट से नहीं मिले, दरअसल मैं वहाँ मेरे कुछ रिश्तेदार रहते हैं उनके पास गया था, तो वहाँ ये हुआ कि जाहिर है कि हम भारत से आते हैं तो लोग वहाँ हमें बड़े अजीब उससे देखते हैं और वो ये समझते हैं कि पता नहीं भारत से मुसलमान है, वहाँ के पता नहीं क्या होगा। और मैंने वहाँ जाकर जब भी टीवी पर भी बात हमारी हुई, कई इंटरव्यूज हमारे हुए और एक दो जगह मुझे पब्लिक मीटिंग में भी खिताब करने का मौका मिला, तो मैंने उनसे ये कहा कि मैं ये चाहता हूँ कि आप जो भारत के बारे में जो धारणा बनी हुई है आपकी और भारतीय मुसलमानों के बारे में जो आप सोचते हैं, मैं इन्वाइट करता हूँ आप भारत में आके देखिए कि भारतीय मुसलमान किस तरह अपने मुल्क में, अपने मुल्क का हिस्सा बन के, है ना, किस तरह इज्जत के साथ अपने हक को हासिल कर रहे हैं। और जाहिर है कि ये चूँकि लोग करीब नहीं आते और उनकी प्रॉब्लम यही है कि वो जो कुछ देखते हैं वो उनका अपना मीडिया दिखाता है जी। तो उन्होंने भी ये समझ लिया कि वहाँ पता नहीं मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है, और हमने भी ये समझ लिया कि वहाँ पाकिस्तान का रहने वाला हर आदमी शायद वो टेररिस्ट है, ऐसा नहीं है। अगर मैं ये बात वहाँ कहकर आया तो अब ये बात मैं आपसे कह रहा हूँ कि ऐसा नहीं है, ये बहुत चंद ग्रुप्स हैं, वो चाहे पाकिस्तान में हो, चाहे अफगानिस्तान में हो, चाहे सूडान में हो, बहुत थोड़े से लोग हैं, वरना आम तौर पे जो मुसलमान यहाँ पे, यहाँ पे एक सीधा सवाल, इतने अच्छे प्रोग्रेसिव मुस्लिम ग्रुप इतने सारे हो गए अभी, जो कि शायद अभी तक जो भी रिजिडली काम करते थे इससे थोड़ा हटके बहुत खुल के ब्रदरहुड की बात लेके हर जगह पे मैसेज लेके जाते, लेकिन ये बात ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने में या तो इंटरनेशनल अपनी इमेज अच्छी करने में कहीं गलती ऐसी लगती है कि पॉलिटिकल वैक्यूम है मुस्लिम समुदाय में? नहीं, मैं नहीं समझता, पॉलिटिकल लीडर का वैक्यूम है, बिकॉज आज की तारीख में अगर आप आंख बंद करें और मुझे 5 ऐसे अच्छे प्रोग्रेसिव मुस्लिम लीडर्स बताए जो कि पूरे हिंदुस्तान के मुस्लिमों पे प्रभाव रखते हो, नहीं ये ठीक है, ये ज़रूर है कि मुसलमानों में अपने कुछ ऐसे मामलात हैं अंदरूनी कि हम किसी एक आदमी की बात पे मुत्तफिक नहीं हो पाते, और ये भी अलग अलग टुकड़ों में बट गए हैं और अलग अलग उनके धर्मगुरु हैं, उनकी बात मान रहे हैं। लेकिन जो बात ब्रदरहुड की है, इस सिलसिले में हमारे दरमियान कोई कन्फ्यूज़न नहीं है, कोई लीडर अगर हो या नहीं हो, लेकिन मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान के मुसलमानों का यानी पूरा तबका, बड़े से बड़ा तबका, वो चंद लोगों को छोड़कर वो हमेशा भाईचारे की बात करता है और मोहब्बत की बात करता है, लेकिन पॉलिटिकल लीडरशिप के वैक्यूम की वजह से वो इतनी मूवमेंट फास्ट नहीं हो पा रही। हाँ ये ठीक है, लेकिन कोशिश कर रहे हैं, उसकी कोशिशें करते हैं और अपनी बात पहुँचाने की हर हद तक कोशिश करते हैं, और आप जैसे लोग साथ में आए हमारे और आपके साथ मिलकर फिर इस पैगाम को आगे तक पहुँचाया जाए आपके चैनल के ज़रिए से कि इस्लाम मोहब्बत की और भाईचारे की बात करता है, और उस बात को आज बहुत ज़रूरत है आम करने की। पास्ट में ऐसा एक्सपीरियंस देखा गया था कि जो भी रिलीजियस गुरु थे वो कहीं ना कहीं पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ जुड़ने वाली बात होती थी, आज वो माहौल कहीं छूट गया है। पहले शायद ऐसा होता था कि कोई मुस्लिम रिलीजियस गुरु अपनी एक आवाज़ पर कोई 1, 2, 3, 4, 5 अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ को अपनी बात मनाने में सफल रहता था, आज वो क्या वो रिलीजियस गुरु में वो पावर नहीं रहा कि पॉलिटिकल पार्टीज़ उनकी सोच के ऊपर कोई निर्णय ले? देखिए ऐसा है कि आज भी बहुत से लोग ऐसे हैं जो किसी न किसी पार्टी की विचारधारा से इत्तेफाक रखते हैं और उनके लिए वोट देने को कहते हैं लोगों को, लेकिन आज का मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो, हम दोनों की बात करते हैं, एक भारतीय की बात करते हैं, अब वोट के सिलसिले में, राजनीति के सिलसिले में आज का हमारा भारतीय बहुत अवेयर हो गया है, अब बहुत ज़्यादा उसको धर्म के नाम पर और मज़हब के नाम पर आप उसका इस्तेमाल नहीं कर सकते, उसको यूज़ नहीं कर सकते। बात सिर्फ मुसलमानों की नहीं है, हम हर भारतीय की बात कर रहे हैं। हमने ये देखा कि आज से कुछ साल पहले ये माहौल था कि अगर किसी नेता के साथ दो मौलाना बैठे हुए हैं तो दो साधु बैठे हुए हैं,
मौलाना लोग अपने उनको कन्विंस कर रहे हैं, वो उनको कन्विंस कर रहे हैं, लेकिन आज का हर भारतीय नागरिक अपने अंदर इतना अवेयर है, इतना समझदार हो गया है कि वो अपने मुस्तकबिल का फैसला खुद करने की सलाहियत रखता है और अपने हुकूक, अपने अधिकार को मांगने का की खुद ताकत रखता है। उसमें एक बात बहुत कॉमन देखी गई है, सब लोग बात करते हैं दर्द दूर करने की, उनके दुख दूर करने की। एक मिसाल देना चाहूँगा, जैसे कि पैरासीटामोल नाम का एक कंटेंट है जो कि बुखार दूर करता है, बुखार दूर करने वाला है पैरासीटामोल का कंटेंट। लेकिन ये बुखार आपका क्यों दूर हुआ? क्योंकि ये ब्रांड की गोली खाई तो ब्रांड को हाईलाइट किया जाता है, ये फार्मास्यूटिकल कंपनी की गोली खाई तो वो फार्मास्यूटिकल कंपनी का नाम हाईलाइट किया, ये फार्मास्यूटिकल कंपनी की गोली बुखार दूर करती है। एक डॉक्टर खुद बोलता है कि मैं दूर करता हूँ, जबकि देता तो है वही पैरासीटामोल। कोई हॉस्पिटल कहती है कि आपका दर्द मैं दूर करता हूँ, सही में पैरासीटामोल की जो हाईलाइट होनी चाहिए उसकी जगह डॉक्टर हाईलाइट होता है, हॉस्पिटल हाईलाइट होती है, कहीं ना कहीं फार्मास्यूटिकल कंपनी होती है, या तो कोई दवाई की खुद ब्रांड नेम होती है। इसकी वजह से सही में पैरासीटामोल जो कंटेंट दर्द दूर करता है वो लोगों तक नहीं पहुंचता कि सही में तो ये करता है, भले ये अपने सर पे ले लेते। क्या इस वजह से लोगों में बहुत सारी दरारें बन चुकी है? देखिए, ऐसा है कि इसमें कोई शक नहीं कि इस दुनिया को पैदा करने वाला एक ही है, उसको लोग अलग अलग नाम से याद करते हैं, लेकिन भारत क्रिएटर, रचनाकार तो एक ही है। इस्लाम ने इस बात को बहुत वाज़े तौर पर कहा है कि वो अल्लाह एक है और उसने फिर रसूल भेजे हैं। मैं ये समझता हूँ कि आदमी किसी मज़हब का मानने वाला हो, असल मसला ये है कि अपने मज़हब को दूसरों पे थोपना, अगर वो उसके बारे में ये सोचे कि पता नहीं ये फेथ सही है या वो फेथ सही है या वो धर्म सही है, तो फिर तो वो फिर उसको फॉलो कर नहीं पाएगा। किसी मज़हब को सही तरह फॉलो करने के लिए ज़रूरी है कि आप उसके बारे में किस कोई कन्फ्यूज़ ना हो। अगर एक मैं मुसलमान हूँ तो मैं बिल्कुल कन्फ्यूज़ नहीं हूँ इस बारे में कि ईश्वर को हम अल्लाह को ईश्वर कहें कि गॉड कहें कि ज्यूसिस कहें कि क्या कहें, मैं इसमें कोई कन्फ्यूज़ नहीं हूँ। मुझे पूरा यकीन है कि जो क्रिएटर है वो अल्लाह है। अगर हम इसमें कन्फ्यूज़ हो जाएंगे तो फिर हम धर्म पर अमल ही नहीं कर पाएंगे। ये बिल्कुल उसी तरह है कि अगर हम इसमें कन्फ्यूज़ हो गए, जो आपने मिसाल दी पैरासीटामोल की, अगर हम इसी में कन्फ्यूज़ हैं कि ये पैरासीटामोल जो है ये दर्द, पेट के दर्द की दवा है कि पैर के दर्द की दवा है या आँख के दर्द की दवा है, अगर आप इसी में कन्फ्यूज़ हैं तो फिर तो वो आप गोली ही नहीं खाएंगे और फिर वो असर ही नहीं होगा। तो उस गोली को खाने के लिए ज़रूरी है कि आप इस बारे में कन्फ्यूज़ ना हो कि ये किस मर्ज़ की दवा है। और मैं समझता हूँ कि ये तो कोई गलत बात नहीं है। आपने एक अच्छी बात बताई कि इस्लाम कभी भी नहीं कहता कि किसी को भी बलजबरी से, बल प्रयोग से उनको कहीं उनका और उसमें बदलाव लाया जाए, उनको समझाया जाए, उनको अपनी बात सही तरह रखी जाए। तो क्या आप मानते हो कि पास्ट में हिंदुस्तान के जो भी लोगों को मुस्लिम शासकों ने मार के कन्वर्ट किया था वो गलत किया था उन्होंने? नहीं, ऐसा नहीं है। मैं इतिहास में मुझे ऐसा नज़र नहीं आता कहीं पर कि किसी को मार के या ज़बरदस्ती किसी को मुसलमान बनाया गया हो। इस्लाम में धर्म परिवर्तन के लिए इस बात को सख्त मना किया गया है, कुरान के अंदर भी, खुद हमारी अहदीस के अंदर भी, खुद पैगंबर इस्लाम की ज़िंदगी के अंदर भी। एक वाक्य पेश नहीं किया जा सकता, लेकिन अगर किया है तो गलत किया, जिसने भी किया वो गलत किया। एक बात मैं और आपसे कह दूँ कि अक्सर ये बात आती है कि कुछ नाम लिए जाते हैं कि भाई ये बादशाह था या ये राजा था, उसने ऐसा किया या उसने ऐसा किया। मैंने अभी ये बात यहाँ पर कही थी अपने लेक्चर में कि इस्लाम की जब बात हो, इस्लामिक कॉन्सेप्ट की बात हो, इस्लामी तालीम की बात हो, तो उसमें हमें एक्स वाई जेड किसी के अमल को नहीं देखना है कि उसने ये किया इस्लाम यही होगा। जो हमारे जो दरगाहों वाले बुज़ुर्ग हैं हमारे, उनकी ज़िंदगी आप देखें कि उन्होंने तो कहीं ऐसा नहीं किया। और इस्लाम ने बहुत साफ तौर पर कह दिया, कुरान ने फरमाया लाइक रहा फिद्दीन, किसी को ज़बरदस्ती मुसलमान नहीं किया जा सकता। अब मैं ये बात पूरी ज़िम्मेदारी से कहता हूँ कि अगर इतिहास में मुझे तो नज़र नहीं आता, लेकिन अगर किसी ने ऐसा किया है तो फिर वो इस्लामिक एटीट्यूड नहीं। ओके, यहाँ रुकूंगा, कन्वर्जन के बारे में बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। दर्शक मित्रों, समय था वैश्विक विराम लो। विराम बाद फरिया को स्वागत है आपनों कार्यक्रम अतिथि मां। कादरी साहब, आपने ब्रेक से पहले बताया कि कभी इस्लाम कन्वर्जन को
मंजूर नहीं करता, या तो उसको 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 अलाउ नहीं करता, जबरदस्ती कन्वर्जन कर सकते हैं, दावत दे सकते हैं, आप इसको इस तरह देख लें, लेकिन कन्वर्जन कर सकते हैं, नहीं दावत दे सकते हैं ना, आप इसको इस तरह देखें जैसे आप कोई दवाई यूज़ कर रहे हैं, आपको उसको फ़ायदा हुआ आपको ना, तो आप ये चाहें कन्वर्जन कर सकते हैं, लेकिन ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। व्हाट इज़ द मीन ऑफ कन्वर्जन, क्या मतलब, क्या मतलब किसी और गैर मुस्लिम है कोई, वो अगर मुस्लिम बनना चाहता है तो उसको अलाउ कर सकते हैं, बिल्कुल ज़बरदस्ती नहीं कर सकते, नहीं ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। देखिए ऐसा है, मेरा बेसिक सवाल ये है कि क्या आज की तारीख में मुस्लिम कम्युनिटी, आई एम टॉकिंग अबाउट जो खास करके यूरोपियन कंट्रीज में, वहाँ पे जो मुस्लिम लोगों को क्रिश्चियन बनाने का काम चल रहा है, मेरा सीधा सवाल है, ब्लंट सवाल, क्या उससे परेशान है मुस्लिम कम्युनिटी? नहीं ऐसा नहीं, बल्कि हो ये रहा यूरोप में और अमेरिका में कि जो लोग इस्लाम को कबूल कर रहे हैं उनसे लोग परेशान हैं। अगर ऐसी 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 अगर कोशिश और कोई करता है तो इस्लाम का क्या, इस खास करके इस्लामिक रिलीजियस गुरु की तरफ से आपका क्या रोल रहता है? देखिए मैं, अगर कोई यहाँ का कोई अगर मुस्लिम बंदा अगर हिंदू बनना चाहता है या क्रिश्चियन बनना चाहता है, क्या रोल रहेगा एक रिलीजियस गुरु का? देखिए एक धार्मिक उसका यही रहेगा कि वो उसको सही इस्लाम की दावत देगा, पैगाम देगा उसको, नहीं उस तक पहुँचाएगा। एक नॉन इस्लामिक अगर उनको इन्वाइट करता है कि आप जो है मुसलमान उसमें से हिंदू बन जाइए, उस वक्त रिलीजियस गुरु का रोल क्या रहता है? उसका रोल यही रहेगा कि उसको इस्लाम की तालीम बताएगा कि आप जिस चीज़ को फॉलो कर रहे थे, जो आपका फेथ था, जो आपका अकीदा था, वो एक बहुत उम्दा और अच्छा अकीदा था, आप उसको छोड़ के क्यों जा रहे हैं, और वो अपने मजहब के बारे में बताएगा उसको कि जो अगर कोई इसमें आना चाह रहा है तो वो उसमें मोस्ट वेलकम, वो दाखिल हो, जाना चाहे तो, नहीं जाना चाहे तो क्यों, ऐसा आह्वान भी नहीं कर सकते आपकी, जो अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इस्लाम को छोड़ भी सकते। देखिए डेमोक्रेसी है यहाँ, तो हर आदमी आज़ाद है, यहाँ हर आदमी आज़ाद है। कई लोग सेकुलर कुछ उसूलों से वो भी अंदर घूंटते होंगे कि इतनी पाबंदी, ये करो वो करो, ये नहीं करो वो नहीं करो, तो शायद उसमें से भी कोई छूटना चाहता है। ऐसा जैसे नहीं कि है आज की जनरेशन जी, जैसे बुरखा तो क्यों कंपल्सन किया जाता है, जबकि एक जमाने में उस वक्त जरूरत थी, जबकि ऐसे लड़ाकू शासक थे वहां पे, चोर लुटे रहे थे, उनसे अपनी औरतों को बचाने के लिए बुरखे की जरूरत थी। आज लॉ एंड ऑर्डर कायम है, फिर भी ये पाबंदी कि अगर आप मुसलमान कहलाना चाहते हैं तो जो इस्लाम के पूरी चीजें हैं उस पर अमल कीजिए, मतलब बुरखा पहनिए, सिर्फ एक बुरके की बात नहीं, पांच वक्त नमाज पढ़िए, पांच वक्त नमाज, बुरका और दाढ़ी ये बात की चीजें हैं। असल आपका अकीदा क्या है? कई लोग इसके ऊपर ज्यादा जोर दे रहे हैं, क्या आप मानते हैं कि बुरका कंपलसरी होना चाहिए? देखिए ये एक अलग मसला है, बात सिर्फ ये कि इस्लाम की जो बुनियादी चीजें हैं, उसका जो अकीदा है, जो फेथ्स है, उसके अलावा जो बातें हैं उसके ऊपर जोर दिया जाता है, क्या ये सही है? देखिए कुछ चीज़ें ऐसा मैं बताऊँ आपको, कुछ चीज़ें ऐसा हुआ है कि वो कल्चरल हैं, वो किसी वजह से आ गई बीच के अंदर, ये ज़रूरी नहीं है कि वो ट्रू इस्लामिक कॉन्सेप्ट हो। लेकिन कंपल्सन करना कितना मायने में आप सही मानते हैं इसको? नहीं करना चाहिए, इतनी तो फ्रीडम देनी चाहिए मुसलमानों को कि कई तो अपने हिसाब से छूटछाट लीजिए। देखिए हर आदमी आज़ाद है, हम कहे उसी तरह से वो सांस ले। देखिए मैं बताऊँ आपको, देखिए इस्लाम का बुनियादी ये नज़रिया है कि आप जो कुछ भी यहाँ करेंगे अच्छा या बुरा, उसके लिए आपको वहाँ जवाब देना पड़ेगा। एक धार्मिक गुरु होने की हैसियत से हम सिर्फ आपको बता सकते हैं कि भाई आप ये अच्छे रास्ते पे जा रहे हैं या आप गलत रास्ते पे जा रहे हैं, करना उनके ऊपर, वो हर आदमी उसमें आज़ाद है। जो अच्छा करेगा वो अच्छा बनेगा, जो गलत करेगा वो गलत बनेगा। एक वर्ड के लिए ज़्यादातर ये बात खास करके जब भी इंटरव्यू होते हैं रिलीजियस गुरुज के साथ, खास करके मुस्लिम रिलीजियस गुरु के साथ, उनको एक सवाल पूछा जाता है, वंदे मातरम को गैर इस्लामिक क्यों कहा जाता है? अगर अपनी धरती माता को अगर वंदन करना, अगर पाकिस्तान का कोई रहने वाला है वो पाकिस्तान की धरती के कदम चूमेगा तो वो गुनाह नहीं है, अगर ईरान में चूमता है कोई गुनाह नहीं है, इराक में चूमता है कोई गुनाह नहीं है, मक्का में जाके उसी धरती को हम चूमते हैं तो कोई गुनाह नहीं है, तो हिंदुस्तान में इसको गुनाह या तो गैर इस्लामिक क्यों इस शब्द को गैर इस्लामिक? धरती चूमने को किसी ने मना नहीं किया। वंदे मातरम का रियल मीनिंग जो है वंदन है, मातरम यानी मातृभूमि। देखिए अपनी मातृभूमि से मोहब्बत ये इस्लाम सिखाता है, तो वंदे मातरम बोलने में क्या हर्ज है?
सवाल ये है कि अगर कोई वंदे मातरम नहीं कह रहा है तो इसका मतलब वो मोहब्बत नहीं करता? नहीं, लेकिन नहीं, नहीं मैं आपसे सवाल नहीं कहने का, नहीं कहने का, ठीक है वो नहीं कह रहा है, वो नहीं कह रहा है, क्यों भाई अगर मान नहीं कह रहा है? नहीं, वो सवाल सवाल ये है, एक प्रोग्रेसिव रिलीजियस गुरु की तरफ से आपको एक आह्वान करना चाहिए। आप इस देश, जैसे कि आपने बताया कि हमको देख के पाकिस्तानियों की सोच बदली थी, कि अरे इतने खुशी है, इतने खुश रहते यहाँ पे, तो आपको फक्र से कहना चाहिए कि वंदे मातरम। नहीं नहीं नहीं, देखिए मैं बताऊं तो आपको क्यों नहीं हम कहते? हम फक्र से ये कहते हैं कि हम भारतीय हैं, हमें गर्व है इस बात पर। इस धरती को नमन करते हैं आप? नहीं, हम मोहब्बत करते हैं इससे, इस धरती नहीं करते, इस धरती से मोहब्बत करते हैं, इसके लिए अपनी जान देते हैं और देने को तैयार हैं, लेकिन नमन नहीं करते। देखिए नमन का मतलब क्या हुआ? क्या नमन का मतलब ये हुआ, इंडियन कल्चर में अगर कोई बंदा आपके सामने आके यूं करता है, इसका मतलब क्या हुआ कि आपको रिस्पेक्ट? देखिए नमन हम सिर्फ एक जात को करते हैं जिसको अल्लाह कहते हैं, उसकी इबादत की जाती है। ये नमन का मतलब कल्चर की आपने बताया कि कल्चर कोई भी हो सकता है, कल्चर को एक्सेप्ट, लेकिन हम यही समझते हैं हिंदुस्तान का कल्चर है, हम यही समझते हैं नमन यानी कि सम्मान देना, ठीक है हम यही सम्मान नहीं देते। देखिए बहुत फर्क है उसमें, हम अल्लाह के अलावा किसी को इस काबिल नहीं समझते, इस लायक नहीं समझते कि उसकी वंदना या उसको नमन या उसके आगे झुकें। हम मोहब्बत करते हैं रसूल से, मोहब्बत करते हैं हम इंसान से, मोहब्बत हम इंसान से मोहब्बत करते हैं, इस धरती को नमन करने लायक नहीं, इस धरती के एक एक जर्रे से मोहब्बत करते हैं, इस धरती के एक बालिश्त को बचाने के लिए खून देने को तैयार हैं और देते हैं, लेकिन नमन नहीं करेंगे। नमन का मतलब अगर इबादत करना है, नमन का मतलब अगर इबादत करना है जैसा कि हम समझते हैं, तो मैं नहीं समझता कि अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत की जाए। ये भी गलत तरीके से सोच दी गई है, नमन का मतलब इबादत होता ही नहीं है। मैं आपसे ही पूछता हूँ, अगर हम देखिए हमने आपको यूं किया जी, आप हमें यूं नहीं करेंगे? मैं आपसे सिर्फ ये पूछता हूँ कि एक आदमी, अगर मैं आपको सम्मान करता हूँ जी इस तरह से, तो क्या आप इस तरह से हमें सम्मान नहीं कर सकते? मैं आपसे इतना पूछना चाहता हूँ कि एक आदमी ने हिंदुस्तान की धरती को बचाने के लिए अपनी जान दे दी जी, लेकिन उसने कभी जिंदगी वंदे मातरम नहीं कहा, उसको आप क्या कहेंगे देश प्रेमी? क्यों? है क्योंकि वो, उसके दिमाग में ठोका गया है वो देश प्रेमी है या नहीं? आपको देखिए आपको उसको गलत तरीके से ठोका गया है। नहीं, आपको देश प्रेम चाहिए या जिद चाहिए? अगर देखिए अगर एक आदमी ये चाहता है, अगर एक आदमी ये समझता है ना कि भाई इसको कहने से मेरे मजहबी अकायद में इख्तलाफ पड़ रहा है, तो उस पर क्या जिद है? नहीं नहीं, फिर भी नहीं, हमारा राष्ट्रीय गान जो है हम उसको पढ़ते हैं। समझे बिना जो ये सोच बनाई है उसके प्रति विरोध है, समझे नहीं है। जैसे कि आप कहते हो कि इस्लाम को समझे नहीं है लोग, इसलिए ये कहते हैं, इसी तरह से हिंदुस्तान के लोग कहते हैं कि ये बात आप समझे नहीं हो, नहीं, और आप गलत तरीके से समझा रहे हो लोगों को। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, हम क्योंकि वंदन का मतलब कभी भी वो नहीं है जो आप समझ रहे हो, या तो आप जो लोगों को समझाते नहीं, नहीं, ऐसा नहीं, उसको सही मायने में समझना चाहिए और लोगों को समझाना चाहिए। हम बिल्कुल सही समझ रहे हैं, वंदना का मतलब हम जो समझ रहे हैं वही सही है कि उसका मतलब इबादत करना है, और हम अल्लाह के अलावा इबादत किसी की नहीं कर सकते। जहाँ तक बात रही मातृभूमि की, जहाँ तक बात रही अपने अपने देश की, तो हिंदुस्तान का मुसलमान यहाँ रहने वाली किसी कौम से पीछे नहीं रहे। ओके, थैंक यू वेरी मच कादरी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। दर्शक मित्रों, आज की बात कादरी साहब साथ ने खूब खुला दिले, कारण के तेओ दरेक वस्तु ने बधाज पहलू थी जोईने एक निष्कर्ष बनावे छे, अने क्यांक जो कही सकाय के मुस्लिम धर्मगुरुओं में जो कदाच उदारतम अने खास करीने पोतानी वात अलग अंदाज थी कहवा माटे जाणीता होय तो ते हता कादरी साहब। थैंक यू वेरी मच अगेन, फरी मळीशुं नेक्स्ट एपिसोड में एक नवा अतिथि साथे, त्यां सुधी रजा आपशो, नमस्कार, थैंक यू वेरी मच, थैंक्स अ लॉट। आ कार्यक्रम ना प्रायोजक आई वोंट सिमेंट बॉन्डिंग नेशन।